तो कुछ न्यूज़ सामने आया हुआ है, उसके बारे में जानते हैं। अगले माह होगा प्रथम इंटर स्तरीय अभ्यर्थियों का टाइपिंग टेस्ट। ठीक है दोस्तों, इस तरह से अपडेट है। कब क्या होगा इसके बारे में जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगा। अगर दोस्तों इस चैनल पे आप नए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन घंटी को जरूर प्रेस कर ले। यहाँ आप देखिए दोस्तों, आपको ये आज के पेपर में अपडेट है। आपका डेट है आज 17/4/2021 का अपडेट है। तो देखिए इसमें दिया क्या गया दोस्तों कि ये पटना के पेपर से अपडेट है दोस्तों। यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, बारी बारी से आपको बताएंगे इसमें क्या अपडेट है। ठीक है, BSSC की ओर से आयोजित प्रथम इंटर स्तरीय मुख्य परीक्षा, ठीक है, में सफल अभ्यर्थियों को इसी महीने, ठीक है, इसमें जो दिया गया है, इसी महीने टाइपिंग टेस्ट लेने की तैयारी की जा रही थी। टाइपिंग टेस्ट लेने की तैयारी की जा रही थी, लेकिन आयोग के एक सदस्य परीक्षा प्रशाखा के उप सचिव सहित करीब आधा दर्जन कर्मचारी अधिकारी, ठीक है, के संक्रमित होने के बाद टाइपिंग टेस्ट अगले महीने लेने की प्रक्रिया की जा रही है। आयोग के एक वीडियो अधिकारी ने बताया है कि टाइपिंग टेस्ट पहले अप्रैल महीने में ही संभावित था। कोरोना संक्रमण का केस अचानक तेजी से बढ़ने के कारण अब टाइपिंग टेस्ट आप लोग ध्यान से देखेंगे दोस्तों कि मई में संभावित किया जा रहा है। टेस्ट लेने के लिए पाटलिपुत्र स्थित TCM को परीक्षा केंद्र बनाने की संभावना है। ये संभावना दिया गया है, ठीक है दोस्तों, अभी जारी नहीं हुआ है, जिस पर जल्द ही आयोग की ओर से निर्णय लिया जाएगा। ये आपका न्यूज़ है दोस्तों। अगले महीने आपका प्रभात खबर के न्यूज़ में आप चेक कर सकते हैं, पटना के पेपर में है। आप ये न्यूज़ है दोस्तों, जल्द ही इसका लिया जाएगा अपडेट, आपको जल्द ही पता चलेगा, डेट फिक्स होगा और सेंटर भी संभावित है फिक्स होने का। इस तरह से आपका न्यूज़ था दोस्तों। जो भी अभ्यर्थी पास किया BSSC के इंटर से मुख्य परीक्षा सफल अभ्यर्थी हैं, उनका टाइपिंग टेस्ट बाकी है, उनका टाइपिंग टेस्ट होगा। इस तरह से न्यूज़ है दोस्तों। अगर दोस्तों इस चैनल पे आप नए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन घंटी को जरूर प्रेस कर ले। जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।